हेलो दोस्तों, तो आज हम आए हैं लसनपुर झाड़ी में, यानी कि एक जंगल है जिसे हम लोग झाड़ी कहते हैं, झाड़ी ही कहते हैं वैसे तो सब लोग। और यहाँ पे एक बहुत बढ़िया सा कुदरती नज़ारा है जो आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे पानी भी बहुत सारा है। और मेरे साथ मेरे दो दोस्त भी आए हुए हैं, आप देख सकते हैं। वो लोग जा रहे हैं अभी फ़ोटोग्राफी के लिए। और बाद में हम लोग बहुत सारा मज़ा करने वाले हैं। कुछ हम आपको दिखाएंगे, कुछ नहीं दिखाएंगे। और हम आशा रखते हैं कि आप ये सब देख के बहुत एंजॉय करोगे और देखते रहेंगे। मुझे क्या मिला है? मोरपंख। ओह, यहाँ पे बहुत सारे मोरपंख गिरे हुए हैं। सब कलेक्ट करके घर ले जाना पड़ेगा। ये तो पहले हम देख रहे हैं कि यहाँ पे क्या क्या है।